गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल फूडी तितली। मैं हूँ तितली और अभी मैं हूँ दिल्ली में। आज हम आए हैं लाजपत नगर और आज हम यहाँ पे थोड़ा फूड एक्सप्लोर करने वाले हैं। अभी हम जा रहे हैं मूलचंद पराठे वाले पे, जो कि मेरे पीछे है। तो वहाँ पे जाके पराठे ट्राई करेंगे। वहाँ पे बहुत सारे पराठे, जूस, नान सब कुछ मिलता है, तो देखते हैं कि क्या खा सकते हैं। सो लेट्स गो। ये चीज ही अंडा हमने एक एग पराठा और एक चीज़ पराठा लिया है, तो देखते हैं खाते हैं कैसे। बहुत गर्म है, पकड़ नहीं पा रही हूँ। बहुत अच्छा है, चटनी के साथ। इसमें एग है और आलू भी है, काफ़ी अच्छा है। चटनी भी अच्छी है। अब मैं चीज़ ट्राई कर रही हूँ, चीज़ पराठा। अंदर पूरा चीज़ एकदम भरा हुआ है, लोडेड विद चीज़। ये और अच्छा लग रहा है। इसके साथ चटनी की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छा लग रहा है। पराठे ऊपर से बहुत क्रिस्पी है और अच्छे से स्टफ़ किया हुआ, बहुत अच्छा। अगर आप यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे आप पराठे खा सकते हैं। अभी हम आए हैं डोलमा आंटी मोमोज पे और यहाँ पे हम ट्राई कर रहे हैं चिकन मोमोज। बहुत ही फेमस है पूरे दिल्ली में। एक प्लेट में 8 पीसेस है, 80 रुपीज़। चटनी बहुत ही स्पाइसी है। मोमोज बहुत ही जूसी है और सॉफ्ट है। आउटर कवरिंग जो है वो काफ़ी थिन है, अच्छे से स्टफ्ड है। चिकन है, अनियन है। बहुत अच्छा है। मोमो का साइज़ भी अच्छा है और 8 पीसेस 80 रुपीज़ इज़ वेरी रिजनेबल। ये दुकान बहुत ही फेमस है, 1994 से है और अभी तो आंटी आई नहीं है, डोलमा आंटी। वो आती है 3 बजे, तो हम उनसे मिल नहीं पाए। सब कुछ अच्छा है, लेकिन यहाँ पे ऐसे रोड पे ही खड़े होकर खाना पड़ेगा। कोई बैठने की या फिर रखने की भी टेबल ऐसा कुछ नहीं है, तो यही है। बाकी ये लोग मोमो के साथ सूप नहीं देते, जैसे हमारे कोलकाता में मोमो के साथ सूप मिल रहा है एक, और ये एकदम नेपाली मोमो है। तो ऐसा ही लग रहा है कि जैसे दार्जिलिंग या फिर सिक्किम में खा रही हूँ। बहुत अच्छा लगा।
अभी मैंने ले लिया है दिल्ली का फेमस राम लड्डू। ये एक्चुअली मूंग दाल पकोड़ा है। मुझे नहीं पता इसको लड्डू क्यों बोलते हैं, शायद शेप में गोल है इसलिए लड्डू बोलते हैं। अरे गाड़ी आ रही है। ऊपर से मूली है, धनिया है, चटनी है, 2 टाइप की चटनी है और ये लड्डू। क्रिस्पी होगा बट क्रिस्पी नहीं है, सॉफ्ट है। अंदर मूंग दाल, चटनी बहुत ही खट्टी है। चटनी अच्छी है। एक प्लेट 50 रुपीज़। ऐसे अगर आप घूम रहे हो, शॉपिंग कर रहे हो तो ये क्विक स्नैक के लिए अच्छा है। बंटा पी रहे हैं। सो गाइस, उसके बाद हम चले गए गोल्डन फिएस्टा, जो कि लाजपत नगर में बहुत ही पॉपुलर जॉइंट है। और यहाँ पे चाइनीज चाट बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। सो हमने ले लिया एक नॉन-वेज चाइनीज चाट। चिली चिकन बोल रहे हैं, चिली चिकन विंग्स, चिकन कबाब, मटन कबाब। अभी हम गए थे गोल्डन फिएस्टा पे, लेकिन वहाँ पे बैठने की कोई जगह नहीं है और इवन खड़े होने की भी जगह नहीं है, बहुत भीड़ थी। तो वहाँ से हम चाइनीज चाट और मैंगो पावर लेके हम गार्डन में आ गए। यहाँ पे गार्डन है, सो देखते हैं चाइनीज चाट का टेस्ट कैसा है। बेसिकली वो एक कॉम्बो ही है, चाइनीज कॉम्बो। पहले फ्राइड राइस और चिली चिकन ट्राई करती हूँ, और ये चिकन चिली ग्रेवी। फ्राइड राइस उतना अच्छा नहीं है, चिकन चिली का ग्रेवी ठीक है। चिकन सीख ओके है, फ्रोजन चीक कबाब नहीं होते उस टाइप के है। और चिकन चिली का ही ग्रेवी है सेम। ये मटन सीख है। उतना भी मटन का टेस्ट नहीं आ रहा, स्पाइसी है। एक्चुअली चाइनीज के अंदर सीख कबाब मैं फर्स्ट टाइम खा रही हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि फ्रोजन सीख कबाब है और उसको ग्रेवी में जस्ट कुक कर दिया थोड़ा सा। चिकन विंग्स ये अच्छा है। चिकन टेंडर है, वेल कुक्ड है, क्रिस्पी नहीं है चिकन विंग्स। सॉस का टेस्ट मुझे ऑलमोस्ट सेम ही लग रहा है सबका। और ये चिकन चिली बहुत हार्ड है, बहुत चूहे, ये फ्रेश नहीं लग रहा।
नूडल्स ट्राई करती हूँ। नूडल्स कोई फ्लेवर ही नहीं है, ग्रेवी के साथ खाना पड़ेगा। सो ओवरऑल मुझे ओके प्लेटर लगा। चिकन विंग्स अच्छा है और चिली चिकन का जो ग्रेवी है वो अच्छा है। अभी ये ट्राई करती हूँ, मैंगो पावर नाम है इसका, आइसक्रीम के साथ। ये मस्त है। दिस वन इज रियली गुड। हमने पैकिंग करवाया लेकिन उन्होंने टिश्यू भी नहीं दिया और सर्विस भी अच्छा नहीं है, बहुत ही स्लो है। इसके बाद हम वॉफल भी ट्राई करेंगे यहाँ से। सो अब ये फिनिश करते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। क्रंची किटकैट, अच्छा है। गरम गरम वॉफल और ठंडा ठंडा आइसक्रीम बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो गोल्डन पिज़्ज़ा में चाइनीज चाट आप ये भी खाओगे तो चलेगा, बट ये वॉफल ज़रूर ट्राई करना। So guys, this is it for today's video. If you liked the video, then please give it a thumbs up and share it with your foodie friends. Daily food series अभी जारी रहेगी, so make sure that you have subscribed to my channel and also hit the bell icon. I will see you in my next video. Till then, bye.